नमस्कार, मैं पंकुड़ी सिंह और फिनिश भारत में आपका स्वागत करती हूँ। 15 अगस्त को लेकर पुलिस की पुख्ता इंतजाम। रेलवे स्टेशन, बस स्टैंड में चेकिंग करते हुए बाजारों में भी पुलिस ने की चेकिंग के दौरान ली गई तलाशी। सीओ संतोष कुमार के नेतृत्व में चेकिंग अभियान किया गया। चप्पे चप्पे पे की गई चेकिंग। जालौन उरई से संवाददाता हामिद खान की रिपोर्ट। खबर से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए और विनीस भारत।